ईद का चांद नजर आ गया है। Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. मैंने क्यूट और एलेक्स को मैसेज कर दिया व्हाट्सएप पे ग्रुप में, बोल दिया उन्हें कि ईद स्पेशल वीडियो व्लॉग बनाना है। तो मैंने बस बोला कि कैमरा को जो हूँ मैं बोलूँ, क्योंकि यार ये ईद आप लोगों के नाम, अगर ये ईद वीडियो बनाते बनाते गुजर गई तो हम कहें कि हमारी ईद यूज़ हुई है, ज़ाया नहीं हुई, यूज़ हुई है, क्योंकि आप लोगों के लिए जान के आते हैं। ब्लॉग बनाने तो मैं फिर बहुत एक्साइटेड थी। क्यों बताया लेकिन मुझे इसके लिए रेडी होना था, तो अब मैं रेडी हूँ इसको लेके। एंड कुछ लोग होते हैं जो सोचते हैं तेरी मार ली सुबह हो गई है, आपने मुझे रात को देखा था, अभी सुबह, अभी कपड़े शपड़े चेंज करके तो जासो नमाज पढ़सो वापस फिर तुझे देख सो। तो जानने मैंने पूरी रात क्या की है। दिस यूजिंग दिस पूरी रात लेकर की है, ट्रेनिंग पे ट्रेनिंग, बस पता नहीं क्या है, लेकिन दैट राइट देयर ये खेलता रहा पूरी रात, फुल सोया नहीं, अभी तक नहीं सोया। ये शक्ल देखो मेरी, लग रहा है कि कहीं से सोया हूँ, नहीं सोया भी है, लग रहा है तो डॉक्टर के पास जाओ, मुझे क्या कह रहे हो। हेलो फ्रूट कैट, आप मेरे घर में मेरे कंप्यूटर के साथ अकाउंट के साथ रोब्लॉक्स अकाउंट पे मर्डर मिस्ट्री 2, जिस पे मेरा कोई बहुत ज़्यादा लेवल है, ख़त्म होने के बहुत करीब है, उसके साथ आप क्या कर रही है? शौकिया नहीं मारनी चाहिए। हाँ, हम लोग कुछ लोग नहीं है, अदन की बात हो रही है, आप क्या समझे? हाँ, मैं तो टी सीरीज की बात कर रहा था। अच्छा, इतनी शौकी नहीं मानी, पोस्टर तक नहीं जाते। तो हम घंटे से एक गेम खेल रहे हैं, जब तक हम उधर जाने की तैयारी करें, मतलब ईद के पहले दिन हमने कहीं जाना है। क्यूट कैट ब्लॉग्स, ये ना बताना किधर जाना है। हाँ, क्यूट कैट किधर, ये ना बताना किधर जाना है, लोग पूछ जाएंगे फिर क्या करेंगे हम। तो अभी हम टेकन खेल रहे हैं, मतलब मैं टेकन का सिपाही हूँ, यू नो, सो गुड प्लेयर, सो गुड, दैट्स सो गुड, जो भी है। तो अभी हम दोनों खेल रहे हैं, ये क्योंकि ये ओवर पावर्ड बंदा है इसलिए मुझे हराई जा रही है, लेकिन ये कह रही है अगर हरा लिया तुमने तो मेरी मर्जी की चीज़ तुम्हें करनी पड़ेगी, और ईदी भी दूंगी 500, और अगर मैं जीत गया तो मैं 500 ईदी मैं से थप्पड़ लगाऊंगा। मैं थप्पड़ लगाऊंगा, मैं नहीं मानता। वही जो तुमने उस दिन मेकअप चैलेंज, इफ़ यू हैवंट वॉच, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, और चबी बनी चैलेंज, और हमारा पहला व्लॉग, हर चीज़ का बदला निकालूंगा, बस मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी टाइम है, कमेंट्स में जाए और बस नाम लिख दे, हु शुड विन, नहीं हु शुड विन नहीं देखते हैं कौन जीता है, बस अपने अभी से सजेशन डाले। क्यूट कैट व्लॉग्स है कीबोर्ड पे, मैं हूँ कंट्रोलर पे, जो भी है। तो अब लोगों में कोई अक्ल नहीं, इसलिए मैं ये वाला हूँ, क्यूट कैट ब्लॉग्स वो वाली। तो देखते हैं, आजो 3, 2, 1 एक्शन। ये ओवर पावर्ड बंदा है, मैं इसलिए नहीं मैं हरा सकता, वरना यार मैं तो आंखें बंद करके हराता हूँ लोगों को। वो हाउ दिस हैपेंड मुझे नहीं पता यार।
गाइस आप इसके कीबोर्ड पे गौर करें, आप बाकी सब छोड़े, केड़ा बटन दबा रही है इसे पता है खुद। ये देखो, ये चीटिंग थी, ये चीटिंग थी। मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ तो परफेक्ट मार दिया। ठीक है फिर आए ब्लू। या तो नहीं यार ऐसे थप्पड़ आप पारी करो, मैं थप्पड़ लगाऊंगा। मैं ये लो, इसका मेकअप मुंह पे इतना थोपा होगा वो डेफिनेट धुआं निकलेगा मुंह से फिर, जैसे सिगरेट पी रखा है। यार वैसे आपको कुछ बताना तो नहीं चाहता, लेकिन अदा आप हार गए। अदा मैं हार गया, अदा मैं जीत गया। थैंक यू फॉर काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन। यू नो वहाँ से लोग नजर आए, देखो इतने अदा सच में नहीं। नहीं मेरा भाई नहीं मैंने पीछे जा रहा हूँ यार, मैं इतना पीछे गया हूँ यार, ये चीटिंग माया है यार। सोनी मुझे उसे थप्पड़ मारना पड़ेगा। कस के लगाइयो, म्याऊं बिल्ली अभी गए थे पारी कर। नाश्ते में खाइयो। किसने क्या है, मुझे क्या पता था। ईद मुबारक। ईद अद्दू अब क्या ईद अदा मैं अदा गले में स्टेप की दे। देखो इन्हें ये है ओस की बूंदें, पत्तों की गोद में आसमां से। There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. There goes a sight from my soul. I think a fall angel just walk by. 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 There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Missing someone with all your heart. Missing someone with heart. How much you missing, and you did it right from the start. Cheers! Tea. मुझे नहीं आता भाई, वो जल्दी प्लीज, नहीं आता, जाओ। ये तुम बना दो प्लीज। Everyone get out the hall. Ouch. हेलो क्यूट कैट और एलेक्स आंगला मेरे साथ वीडियो नहीं बनाना चाह रहे। वो कहते हैं कि हमने वीडियो नहीं बनानी, इसलिए मैं हूँ अपने बचपन के बेस्ट फ्रेंड कजन स्लैश फोर्टनाइट फजूल प्लेयर डी फ्लाइट साहब। स्लैट ब्रो, स्लैट बॉल।
आपको इसे समझाने के लिए 2 चीजें करनी पड़ती है। अच्छा बोलता बोल बोल बोल, गन पॉइंट। इट्स लेट। हाँ बोल दिया। फिर बोल, इट्स लेट। ऊंचा बोल। अब मैं नहीं बोल। इट्स लैट। अच्छा लेट। अब सही से बोल, बोल इट्स लैट। इट्स लेट। तेरा मुंह दफा यहाँ से। हॉरर चैलेंज यू, ये हॉरर चैलेंज के अंदर है। यू हैव बीन एक्सेप्टेड टू आवर स्कूल। इन्हीं पर ही मारूंगा मैं गंदी बिल्ली। पर हम लोग वीडियो ये भी के हमने- बगैर हॉरर चैलेंज कर रहे हैं। आना तो एज यू विश। इन्हें कैसे पता मैं वीडियो बना रहा हूँ कि नहीं? याद है नानू की बात? Oh God. वो वीडियो रिकॉर्ड कर रहे चैनल नाम वैसे फ्लैश ऑन करिए, आप लोगों ने पता हो ना मुझे। यार अल्लाह अकबर, बिस्मिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। हेलो जेन, हेलो जेन, चाय पी लो। ये रूम नहीं चेक किया, ये रूम, वो रूम तो चेक कर लो। आई थिंक वी शुड लीव। मुझे क्यों अकेले छोड़? मम मम, तीनों ने मम मम बोला। मुझे बात करना जाना। मुझे छोड़ के ना जाना। उसे शेड कहते हैं। वो ममटी है, ममटी। मम। ममटी। लाफिस।